ଭାରତଙ୍କ ପ୍ରିୟ ଜନନାୟକ ସ୍ୱର୍ଗତ ଅଟଳ ବିହାରୀ ବାଜପେୟୀଙ୍କ ଅସ୍ଥି ହରିଦ୍ୱାରରେ ପହଞ୍ଚିଛି ବିସର୍ଜନ କରାଯିବା ପାଇଁ ଏବଂ କଳସ ଯାତ୍ରା ମଧ୍ୟ କରାଯାଉଛି। ଅସ୍ଥି କଳସ ଯାତ୍ରା ବିଜେପି ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ଅମିତ ଶାହା ଏବଂ ରାଜନାଥ ସିଂ ମଧ୍ୟ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କ ବ୍ୟତୀତ ମଧ୍ୟ ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ତ୍ରିବେନ୍ଦ୍ର ସିଂ ଅଛନ୍ତି ଉପସ୍ଥିତ। ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଯୋଗୀ ଆଦିତ୍ୟନାଥ ମଧ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ଆପଣମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସିଧା ପ୍ରସାରଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି। ଅସ୍ଥି କଳସ ଯାତ୍ରା ଆୟୋଜିତ ହେଉଛି ଏବଂ ହରିଦ୍ୱାର ହର୍କି ପୈଡ଼ିରେ ବାଜପେୟୀଙ୍କ ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରାଯିବ। ତାଙ୍କ ବିସର୍ଜନ ପୂର୍ବରୁ ଅସ୍ଥି କଳସ ଯାତ୍ରା ହେଉଛି ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରାଯିବାର ଯେଉଁ ଚିତ୍ର। ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁ ପୂଜାପାଠ କରାଯାଇଥାଏ ହିନ୍ଦୁ ପରମ୍ପରା ଅନୁଯାୟୀ ତାହା ବର୍ତ୍ତମାନ କରାଯାଉଛି ଏବଂ ହର୍କି ପୈଡ଼ିରେ ପ୍ରଥମେ ବାଜପେୟୀଙ୍କ ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରାଯିବ ହରିଦ୍ୱାର ଏବଂ ତାପରେ ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ ହେବ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସ୍ଥାନରେ ମଧ୍ୟ। ବ୍ରହ୍ମକୁଣ୍ଡରେ ମଧ୍ୟ ହରିଦ୍ୱାର ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରାଯିବ। ତା ବ୍ୟତୀତ ଗଙ୍ଗା ନଦୀ ଏବଂ ସମଗ୍ର ଦେଶର 100ଟି ସ୍ଥାନରେ 100ଟି ନଦୀରେ ତାଙ୍କର ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରାଯିବ। ଏହି ପବିତ୍ର ଜନନାୟକଙ୍କର ଅସ୍ଥି ଆଜି ପହଞ୍ଚିଛି ହରିଦ୍ୱାରରେ ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ପୂଜାର୍ଚ୍ଚନା କରାଯାଉଛି। ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପରିବାର, ତାଙ୍କ ଝିଅ ନମିତା ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ନାତୁଣୀ ମଧ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ଅନ୍ୟ ପ୍ରିୟ ପରିଜନ, ବନ୍ଧୁବାନ୍ଧବ ଯିଏ ସବୁ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ ତାଙ୍କ ଅନ୍ତ୍ୟେଷ୍ଟିକ୍ରିୟାରେ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ଦୁଃଖଦାୟକ ପରିବେଶ, ଦୁଃଖଦାୟକ ପରିସ୍ଥିତି ଭିତରେ ସମସ୍ତେ ଗତି କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ତାରି ଭିତରେ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁ ପରମ୍ପରା ଥାଏ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ନିଭାଉଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ। ଦେଶର 100ଟି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ନଦୀରେ ସ୍ୱର୍ଗତ ବାଜପେୟୀଙ୍କର ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ କରାଯିବ ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ପ୍ରଥମ ପ୍ରକ୍ରିୟା ହରିଦ୍ୱାର ହର୍କି ପୈଡ଼ିରେ ପ୍ରଥମେ ବାଜପେୟୀଙ୍କର ଅସ୍ଥି ବିସର୍ଜନ ହେବ, ତାପରେ ବ୍ରହ୍ମକୁଣ୍ଡରେ ମଧ୍ୟ ବିସର୍ଜନ କରାଯିବ। ସମର୍ପିତ ପ୍ରାର୍ଥନା କରତା ହୁଁ ମା ଗଙ୍ଗା ସେ କି ପୂର୍ବ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଅଟଳ ବିହାରୀ ବାଜପେୟୀ ଜୀ କେ ପରିବାର କୋ ଇସ ଅଥା ଦୁଃଖ କୋ ସହନ କରନେ କି ଶକ୍ତି ଦେ ଔର ଜିତନେ ଲୋକ ଉନକେ ଉନକୋ ପ୍ରେମ କରତେ ହୈ ଇସ ଦେଶ କେ ଅନ୍ଦର ଇସ ଦେଶ କେ ଜନ ଜନ କୋ ମା ଗଙ୍ଗା ଶକ୍ତି ପ୍ରଦାନ କରେ କି ଵୋ ହମେଶା ହମେଶା ବାଜପେୟୀ ଜୀ ସେ ପ୍ରେରଣା ଲେକର ଔର ଇସ ଦେଶ କେ ବିକାଶ ମେ ଇସ ଦେଶ କୋ ସମୃଦ୍ଧଶାଳୀ ବନାନେ ମେ ବାଜପେୟୀ ଜୀ ସେ ପ୍ରେରଣା ଲେତେ ରହେ। ବୋଲ ଗଙ୍ଗା ମୈୟା କି ଜୟ। ପୂଜ୍ୟ ସତ୍ୟମିତ୍ରାନନ୍ଦ ଜୀ ମହାରାଜ ହମାରେ ବିଚ ମେ ଉପସ୍ଥିତ ହେ। ହ୍ୟାଲୋ ହ୍ୟାଲୋ ମେ ସନ୍ତ ସମାଜ କି ଓର ସେ ପୂଜ୍ୟ ସତ୍ୟମିତ୍ରାନନ୍ଦ ଜୀ ସେ ନିବେଦନ କରତା ହୁଁ କି ଆପ अपने शुरू मुख से श्रद्धे हमारे लोकनायक अटल बिहारी वाजपेयी इस समय विधिवत वैदिक परंपराओं का अनुपालन करते हुए अस्थि विसर्जन की प्रक्रिया जारी है। अगर देखें तो हमारे वेदों में निहित जो हमारी भारतीय मनीषा का जो निचोड़ है उस पर आजीवन अटल जी चलते रहे। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ये वही महामंत्र है जिससे अंत्योदय का सिद्धांत निकला। अंत्योदय का वो सिद्धांत जिसको श्यामा प्रसाद मुखर्जी और दीनदयाल उपाध्याय ने स्थापित किया और जिसको आजीवन एक साधक के रूप में, एक सर्जक के रूप में अटल बिहारी वाजपेयी ने जिसका अनुपालन किया और अटल जी ने अंत्योदय का जो महामंत्र दिया उस पर वर्तमान सरकार चल रही है और राष्ट्र के विकास में अंतिम पायदान पर खड़े हर एक व्यक्ति को विकास की यात्रा का सहभागी और सहयात्री बनाने के लिए लगी हुई है। भारतीय सनातन संस्कृति को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक नई पहचान दिलाने वाले, एक शिखर पर स्थापित करने के लिए अटल जी ने जो हिंदुत्व को विराट व्याख्या दी उसको, उस विराट व्याख्या को कहते हुए अटल जी ने कहा कि मैं एक बिंदु परिपूर्ण सिंधु है यह मेरा हिंदू समाज, मेरा इसका संबंध अमर, मैं व्यक्ति और यह है समाज, इससे मैंने पाया तन मन, इससे मैंने पाया जीवन, मेरा तो बस कर्तव्य यही, कर दूं सब कुछ इसको अर्पण, मैं तो शांति की ख्याति हूँ, मैं तो समाज का सेवक हूँ,
मैं तो समष्टि के लिए व्यष्टि का कर सकता बलिदान अभय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचय। यानी कि समष्टि के कल्याण के लिए व्यष्टि का बलिदान करने का जो महामंत्र है, जो सत्व का व्यष्टि के लिए सर्वस्व के लिए न्योछावर करने का जो महामंत्र है, ये सनातन संस्कृति का मंत्र है कि व्यक्तिगत हितों से ऊपर उठ के समष्टिगत हितों के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर करने का जो महामंत्र भारतीय सनातन संस्कृति ने दिया है, उसी को अटल जी ने कहा कि मेरा तो यह बस कर्तव्य यही, कर दूं सब कुछ इसको अर्पण। मैं तो समाज की थाती हूँ, मैं तो समाज का हूँ सेवक, मैं तो समष्टि के लिए व्यष्टि का कर सकता बलिदान अभय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचय। तो निश्चित तौर से एक व्यक्ति का आज पूरे राष्ट्र के लिए बलिदान के रूप में एक ऐसा व्यक्तित्व और विराट कृतित्व लोगों के सामने है कि आने वाली पीढ़ियां निश्चित तौर से इनसे प्रेरणा तो लेंगी ही, लेकिन साथ ही साथ वर्तमान पीढ़ी भी ये गर्व करेगी कि अटल बिहारी वाजपेयी जैसा भारत रत्न हमने देखा है। आने वाली पीढ़ियां अनुशीलन करेंगी, मनन करेंगी, चिंतन करेंगी कि अंत्योदय का जो सिद्धांत है उसको सार्थक करते हुए जगत गुरु भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए पूरा राष्ट्र प्राण प्राण से जुटे, यही अटल जी के लिए सबसे अच्छी श्रद्धांजलि होगी। और पूरा राष्ट्र आज जिस तरीके से यहाँ पर उमड़ा हुआ है, जिस तरीके से पूरा राष्ट्र आज उन्हें उनकी कलश यात्रा का सहयात्री और सहभागी बन रहा है, तो यहाँ से संदेश भी लेके जाएगा और वो संदेश होगा कि काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। और जो नया और राष्ट्र को समर्पित ऐसे महापुरुष हैं, मुझे लगता है कि गंगा के तट पर आज जब उनकी अस्थियां विसर्जित हो रही हैं, मुझे लगता है ये अस्थि विसर्जन का नहीं बल्कि आस्था सर्जन का पर्व है। पूरे देश में जब सभी नदियों में आज उनके पावन पुष्प प्रवाहित होंगे, पूरे वे देश में उन्होंने ही मंत्र दिया कि सभी नदियों को जोड़ा जाए, जीते जी भी उन्होंने मंत्र दिया नदियों को जोड़ने का, और जाते हुए भी उन्होंने मंत्र दिया उन नदियों से जुड़े रहने का। इसलिए पूरे भारत में आज सभी नदियों में प्रतिदिन अन्य अन्य दिवसों में उनके ये फूल माँ गंगा और माँ की अन्य पवित्र नदियों में विसर्जित होंगे। मैं आपसे विनम्र निवेदन करता हूँ कि आज वो भी दिवस है कि गंगा के लिए जिस मदन मोहन मालवीय जी ने 102 वर्ष पहले जिस गंगा सभा का यहाँ पर सृजन किया, आज उसी गंगा सभा के नेतृत्व में माँ गंगा के पावन तट पर जिस आरती को पूरा विश्व नमन कर दुग्ध एवं अन्य चीजें अर्पित की जा रही हैं, विधिवत पूजा अर्चना नमन कर रहा है। मैं तो समझता हूँ गंगा का कानून बनाकर संसद में उनको श्रद्धांजलि दी जानी चाहिए। भारत माता की। मैं पातंजलि पीठ से आचार्य बालकृष्ण जी से निवेदन कर रहा हूं कि वे भी अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करें आचार्य बालकृष्ण जी। परम वंदनीय मां भारती के यशस्वी पुत्र, जिन्होंने न केवल राजनीतिक क्षेत्र में अपितु सामाजिक आध्यात्मिक और हिंदुत्व की विशालता को पूरी दुनिया को परिचय कराया, ऐसे महान सपूत जाते हुए भी आज हम उनके फूलों का विसर्जन कर रहे हैं, परंतु उन्होंने संस्कृति के सृजन का पाठ हम सबको पढ़ाया। शास्त्र में कहा कीर्तिर यस्य सजीवति, इसके सबसे सटीक और सही उदाहरण माननीय अटल जी हैं। आज पूरा विश्व उनको अपनी श्रद्धांजलि अर्पण कर रहा है। मैं भी अपनी विनम्र श्रद्धांजलि अर्पण करते हुए परमपिता परमेश्वर के चरणों में प्रार्थना करता हूँ कि वह दिव्य आत्मा, वह पुण्य आत्मा हमसे बिछुड़ करके आपके चरणों में है, वह परम गति को प्राप्त हो। इन्हीं कामनाओं के साथ में एक भाव विनम्र श्रद्धांजलि, भावनाओं का ज्वार उमड़ा है गंगा के किनारे, माता की जनसैलाब उमड़ा है लोगों का हर की पैड़ी पर, और लोग इस समय अपने जननायक को, अपने महामानों को, उनके अस्थि कलश को गंगा में विसर्जित होने पूज्य हरि केतनानंद जी से की सभी समाज की ओर से श्रद्धांजलि के साथ साथ
अपने श्री मुख से श्रद्धा अटल जी के प्रति कुछ शब्द कहें। आप इधर आओ हमारे साथ। आज इस राष्ट्र के गौरव पुरुष राजनीति में परम संत पूर्व प्रधानमंत्री माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी को हमारा संत समाज राजनीति क्षेत्र के सभी विधायक सभी सांसद सभी मंत्रीगण श्रद्धा सुमन समर्पित कर रहे हैं। मैं एक संस्मरण सुनाऊंगा और उस संस्मरण को सुनाते हुए मैं इतना आपसे कहना चाहूंगा कि मेरे को ऐसा लगता है वो मानवता के हित में प्रगट हुए थे, मानवता के हित में प्रगटे, मानवता की पीर सुनी और मानवता की सेवा करके ये मानवता की राह चुनी। 93 में जब वो लखनऊ के सांसद थे तब भारत माता मंदिर में भारत सदन का उद्घाटन करने के लिए आए थे, वहाँ कई संत विराजमान थे। हम लोगों ने कहा था ये राष्ट्र, वो लखनऊ के सांसद थे, हम लोगों ने कहा था ये राष्ट्र आपको प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहता है। उन्होंने कहा था मैं संतों की बात से सहमत तो हूँ लेकिन मैं संतों को से एक आशीर्वाद चाहता हूँ, शिखर पर तो कौवे भी चढ़ जाते हैं, मैं तो नींव का पत्थर बनना चाहता हूँ। वो नींव के पत्थर थे और नींव का पत्थर बन करके गए। ऐसे लौह पुरुष को आज आप देखें जहाँ पूरा राष्ट्र पाप शोक संयुग्न है, आज सभी संत लोग में सभी अखाड़ों की ओर से सभी संतों की ओर से सभी महामंडलेश्वरों की ओर से उस युग पुरुष को श्रद्धा सुमन समर्पित करते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूँ। वो मानवता के लिए ही आए थे, वो कारक अवतार के रूप में आए थे। ओम शांति। की जो उनकी संकल्पना थी वो संकल्पना साकार करने में वो आजीवन लगे रहे और आजीवन वो संकल्पना उनकी चलती रही। अस्थि अवशेष विसर्जित हुए, आज अटल माँ भारती में, आज अटल माँ गंगा के साथ आजीवन अविकल रहने वाले अटल आज गंगा के साथ अविरल हुए, अमित हुए, आज अटल अशेष हुए। वे अटल जो कि अद्भुत थे, वे अटल जो कि अद्वितीय थे, वे अटल जो कि लोगों के लिए अकल्पनीय होंगे, वे अटल जो कि निश्चित तौर से अनंत यात्रा पर अनंत भारतीयों और कोटि कोटि भारतीयों के लिए जो कि हमेशा प्रेरणा स्रोत होंगे। तो आज अटल माँ भारती में आज अटल माँ गंगा के गोद में पहुंचे हैं, लेकिन अटल जी ही कहा करते थे कि माता की गोद सुनी होती है, माँ की कोख नहीं सुनी होती है। और निश्चित तौर से ये अस्थियां प्रवाहित होकर हरिद्वार से जब गंगा सागर तक पहुंचेंगी तो ये अस्थियां अनेक अटल पैदा करेंगी और वही एक श्रद्धांजलि।